हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड यू आर वाचिंग केवीआर ब्लॉग्स। आज और कुछ प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करेंगे। जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, लेह लद्दाख की प्लानिंग चल रही है, तो उसके लिए घर भर के पैकेजेस आ रहे हैं घर पे और कुछ ऑनलाइन ऑर्डर चल रहा है, कुछ खुद जाके लोकल मार्केट से परचेज कर रहे हैं। कुछ ये पैकेज आए थे, मैंने सोचा क्यों ना इसको फटाफट अनबॉक्स कर लिया जाए। तो चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। इसमें से वैसे तो पता लग ही रहा होगा, ये डायनॉक्स का प्रोडक्ट है। डायनॉक्स का ये रेल लाइनर मंगवाया है, कुछ पावर बैंक्स, कुछ मोबाइल एसेसरी, सब मोर एसेसरी। चलो सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं पावर बैंक। पावर बैंक वैसे तो मेरे पास था, बट फॉर द सेफ साइड मैंने कुछ और नए ऑर्डर कर दिए। तो ये दो पावर बैंक मंगवाए हैं इंस्टेड ऑफ एक पावर बैंक का 10,000 mAh का है। दो इसलिए मंगवाया कि 4 पोर्ट्स हो जाएंगे, चार्जिंग करना इजी रहेगा, दोनों चार्ज भी एक साथ हो जाएंगे और मल्टीपल पॉइंट्स यूज कर सकते हैं हम इसमें। और ये है MI का 10,000 3i पावर बैंक। वैसे मेरे पास 20,000 mAh का भी है, बट काफ़ी पुराना हो गया था और लद्दाख में बहुत जल्दी डिस्चार्ज होती हैं चीज़ें, बैटरीज बहुत जल्दी डिस्चार्ज होती हैं, तो इसलिए ये ऑर्डर किया ब्लू कलर में। ब्लू कलर अच्छा लग रहा है मेरे को भी, तो थोड़ा डिफरेंट भी है। सेम दो पावर बैंक है ये। उसके बाद ये यूलांजी का प्रोडक्ट है, इसको भी अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं क्या है इसमें भी। ये MI की ऑफिशियल वेबसाइट से मंगवाया था मैंने, और ये मंगवाया था रिलायबल स्टोर से। काफ़ी अच्छी सर्विस है। मैंने 2 दिन पहले ऑर्डर किया था और 2 दिन में इन्होंने डिलीवर भी कर दिया। पैकिंग बड़ी ज़बरदस्त है, हर तरफ टेप ही टेप लगाई है। पहले बाहर टेप हैं, उसके बाद अंदर में टेप्स हैं। ये स्पेशली मैंने ट्राइपॉड पे लगाने के लिए मंगवाया है। ये क्विक रिलीज माउंट है, यार बहुत हारने पड़ेगा। ये डाउन हो गया। ये पैकिंग के बाद एक और पैकिंग, बबल पैक है, प्रॉपर पैकिंग बड़ी मजेदार है यार। ये इसका बिल होएगा, आई थिंक इसको नहीं रखते हैं। ये प्रोडक्ट है, इसको बोलते हैं GoPro क्विक इंस्टॉल मैग्नेटिक अडेप्टर। इसमें क्या बेनिफिट होता है मैं आपको बताता हूँ। ये है ट्राइपॉड के लिए, और ये लगेगा हमारे हेलमेट पे। हेलमेट पे क्या होगा कि लाइक दिस, ये हेलमेट पे लगा रहेगा और इसके ऊपर लग जाएगा GoPro। GoPro को मैग्नेट किया और लॉक कर दिया। जब इसको ब्लॉक बनाना होगा GoPro से ही, तो जस्ट इसको ऐसे निकाला और नीचे इसको यहाँ पे ट्राइपॉड पे लग गया, इसको इसमें ये यहाँ भी लग गया। दोनों चीज़ें हैं। इसको मतलब सेल्फी स्टिक पे भी लगा सकते हैं, ट्राइपॉड पे भी लगा सकते हैं। कार में भी अगर आपका सक्शन माउंट होता है तो उसमें भी ये थ्रेड वाला जो लॉक आता है उसमें ये थ्रेड वाला लग जाएगा। इसी के साथ एक और चीज़ मंगवाई है मैंने, ये वाला। ये भी यूलांजी का प्रोडक्ट है, ये अमेजोन से मंगवाया था मैंने।
इट्स द सेम मैग्नेटिक माउंट। इसमें क्या है, ये जो है पीछे इसके थोड़ा पास करके दिखाना, यहाँ पे जो ये है ये हमारे जो गोप्रो के पीछे लगता है माउंट में, बेस में, ये उसमें लग जाएगा। ये हेलमेट में लगा के उसके बाद सेम वैसे ही ये इसमें लग गया। उसके बाद आइदर इसको हम इसमें लगा देंगे, मैग्नेटिक है, यूज करना बहुत इजी है। इसमें लग गया, मतलब कहीं पर भी एक ही चीज से गोप्रो को ही मैं हर जगह यूज कर लूंगा, ब्लॉग बनाने के लिए भी और मोटो ब्लॉग के लिए भी। ये प्रोडक्ट हो गया। इसके बाद मंगवाया है ये चीज, इसमें और कुछ नहीं, दिस स्कैन दिस का मेमोरी कार्ड, और वो वाला मैंने मंगवाया है, थोड़ा सा हाई स्पीड हो जाएगी, रिकॉर्डिंग इजी होती है, ट्रांसफ़र करना भी इसकी स्पीड तेज होती है। तो ये मुझे इसकी सबकी कॉस्टिंग में भी लास्ट में बताता हूँ, पहले सब कुछ अनबॉक्स कर लें। तो ये मेन प्रोडक्ट जो मैंने जिसके लिए मंगाया था, क्योंकि मेरे पास रेन कवर नहीं था, मैंने आज तक जितनी भी राइड की सब ऐसे ही लोकल डीकैथलॉन वगैरह का रेन कोट डाल के या वो सब किया, तो थोड़ा सा अपग्रेड किया। बिल है, दिस इज राइनॉक्स की वाटरप्रूफ जैकेट, पाउच भी है साथ में, और एक्सरसाइज में यूज कर रहा हूँ। सो एज ए विंड चीटर भी काम करेगी। प्रोडक्ट तो अच्छा लग रहा है। ये पड़ी मुझे 1000 की, 990 की, और ये पड़े थे 1300 का एक है, 2600 रुपये के, 1700 का मेमोरी कार्ड। हाँ ये मेन, ये पड़ा था 750 का, 750 का दिस वन। हेलमेट पे लगने वाला ये, और ये पड़ा था आई थिंक ये भी 760-70 समथिंग का राउंड अबाउट था। ये कुछ एक्सेसरी और अपडेट, और कुछ प्रोडक्ट्स अभी और आएंगे, उनकी भी आगे फर्दर अपडेट देंगे। और अभी तक रास्ते क्लोज हैं वैसे लद्दाख के, तो वेट कर रहे हैं कब तक क्लियर होता है। जैसे क्लियर होगा तभी निकल पड़ेंगे। अभी के लिए अपडेट इतना ही। अगर अनबॉक्सिंग का तामझाम अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।